और आज हम अल्फ़ाबेट लेटर सीखने जा रहे हैं एल। सो लेट्स स्टार्ट आवर वीडियो। सो फ्रेंड्स, एल लिखने के लिए 4 लाइनर पेज है। फर्स्ट 3 लाइन्स में हम एक स्ट्रेट 1 लिखेंगे और फिर उसे 3rd लाइन से नीचे की तरफ हम थोड़ा सा आगे की तरफ बढ़ाएंगे। तो ये होगा हमारा कैपिटल लेटर एल। अब स्मॉल लेटर एल कैसे लिखेंगे? स्ट्रेट 1 लिखें तो ये होगा हमारा स्मॉल लेटर में एल। एल साउंड करता है ल, लैडर, लैडर, लॉग, लॉग। मज़ीद देखते हैं कि एल से कौन कौन से वर्ड्स बना सकते हैं। लिड, लॉस्ट, लाइफ, एल साउंड करता है ये कुछ वर्ड्स बनाते हैं। लैब, लीफ, लेग। सो फ्रेंड्स, आज हमने कैपिटल लेटर और स्मॉल लेटर एल लिखना सीखा और उसकी साउंड सीखी। उम्मीद करती हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। लाइक एंड शेयर आवर वीडियो एंड सब्सक्राइब आवर चैनल। अल्लाह हाफिज़।